मुझे जल्दी से अपना बैग लेकर स्कूल जाना है। क्या तुम मेरी स्कूल बस हो? no. मैं स्कूल बस नहीं हूँ, मैं बुरे लोगों को पकड़ने की पुलिस वैन हूँ। तो क्या तुम मुझे स्कूल ले जाने वाली स्कूल बस हो? नहीं, मैं मरीजों का जीवन बचाने वाली एम्बुलेंस हूँ। क्या तुम मुझे स्कूल ले जाने वाली फायर ट्रक हो? नहीं, मैं आग बुझाने वाली फायर ट्रक हूँ। इतनी सुबह सुबह क्यों रो रही हो? मुझे स्कूल जाने में देर हो गई है, लेकिन अब तो कोई फायर ट्रक मुझे स्कूल नहीं ले जाएगी। लेकिन उससे पहले तुम ये बताओ, तुम्हें पैसा चाहिए या मम्मी का प्यार? अगर आप अपने मम्मी से प्यार करते हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अगर आप नहीं करोगे तो मैं समझूंगी आप अपनी मम्मी से प्यार ही नहीं करते। अभी तो गर्मियों की छुट्टियां ही खत्म हुई हैं, स्कूल जाने की जरूरत नहीं है।